जब आपकी गाड़ी सीधी चलते हुए या खड्डों वाले रोड पे चलते हुए किट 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 की आवाज करती है, तो ये है पिन। आप चेक करें, ये ब्रेक पिन होती हैं, ये कैलिपर होता है, इसकी ये पिन होती हैं, और इसके अंदर बुश होता है, ये खराब हो जाता है। तो इस सूरत में आप दो तरह के काम कर सकते हैं, या तो इसका बुश आप नया लगा सकते हैं, फिर भी ये प्ले खत्म हो जाएगी। ये प्ले बिल्कुल नहीं होनी चाहिए, थोड़ी भी हो तो काम चल जाएगा। जब जितनी ज्यादा प्ले होगी तो आपकी गाड़ी के अंदर से ये आवाज आएगी। दूसरी सूरत में टेफलॉन टेप आप इसको लगा के इसको आप फिट करेंगे तो आप देखेंगे कि ये प्ले बिल्कुल खत्म हो जाएगी। तो अगर आपकी गाड़ी की जंप से किड़किड़ की आवाजें आ रही हैं, फ्रंट से या बैक से, जिस व्हील से भी आवाजें आ रही हैं, उसकी ये कैलिपर की पिन लूज होगी, इसको सही करवा लें, टेफलॉन टेप लगा दें, या इसका बुश नया लगवा दें, आपकी गाड़ी की ये आवाज खत्म हो जाएगी। अल शरीफ ऑटो के ये फेल अल्लाह हाफिज़।